नमस्कार किसान भाइयों, आप देख रहे हैं अजय यादव डेयरी फार्म। मैं अजय यादव। तो किसान भाइयों, आज हम अपने रेडियो वाली बछड़ी के बारे में फुल जानकारी लेंगे कि एबॉर्शन हुआ तो हम लोगों ने कितना समय तक पेशेंस रखा है, एबॉर्शन होने के बाद कितना डेयरी पीछे तक जाता है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से पूरी तरीके से विस्तार से जानकारी लेंगे कि हम लोगों की बछड़ी पे एबॉर्शन हुआ तो क्या समस्या हुआ, कितनी बार मेयाई हुआ और कितना हम लोगों का खर्च हुआ। आज इस वीडियो के माध्यम से पूरी तरीके से विस्तार से जानकारी लेंगे। तो आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कहेंगे कि जो भी किसान भाई हमारे चैनल पे पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले ऐसे अपने फार्म के बारे में जानकारी मिलता रहे। आइए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो किसान भाइयों, ये जो हमारी रोडियो बुल की बछड़ी है, अभी तो ये इंसेमिनेशन किया हुआ हम लोगों ने, अभी तो पीडी नहीं हुआ। एबॉर्शन के होने के बाद हम लोगों ने कितना समस्या झेला है, बहुत सारा समस्या झेला है। क्योंकि एक गाय का एबॉर्शन करना आपको 1 साल कंटिन्यू पीछे लेके चला जाता है, और 1 साल पीछे ले जाने के बाद हम लोगों के फार्म पे बहुत सारा समस्या आया था। हम लोग फ्यूचर में सोचे थे कि कुछ अलग करने का, लेकिन कुछ हुआ अलग। तो देखा जाए तो अपने फार्म के लिए ये समस्या बन गया था कि मानव जीवन में, ऐसा बोले तो मानव जीवन या पशु जीवन, कोई सा भी जीवन हो, उसमें समस्या बना रहता है। सोचते आप कुछ हो और होता कुछ और है, ये तो राजकाज है, अभी हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। लेकिन फिर भी हम लोगों ने बछड़ी का जब एबॉर्शन हुआ था ना, एबॉर्शन होने के बाद हम लोगों ने सेक्स सीमन लगाया था, हैमर का सेक्स सीमन लगाया था। हैमर के सेक्स सीमन से जो बछड़ी थी, करीब 2 मंथ प्लस की बछड़ी थी, 2 मंथ की प्लस 2.5 मंथ के ऊपर पर। तो जब एबॉर्शन हुआ था तो मूस का बच्चा, समझ लीजिए मूस जितना बड़ा होता है उतना बड़ा वो बच्चा हमको निकला था गर्भाशय से। और उसको हम लोगों ने फाड़ के देखा ना, तो सेक्स सीमन से जो बछड़ी आई हुई थी, सेक्स सीमन से बछड़ी आई हुई थी। लेकिन क्या कर सकते हैं, जब खुदा को कुछ और मंजूर है तो हम लोग क्या कर सकते हैं। तो हम लोगों ने चाहते हुए इस बछड़ी को, हम लोग की एक अच्छे तैयारी से एक अच्छा बछड़ी लिया जा सकता है, तो हम लोगों ने वही प्रयास करके हम लोगों ने बहुत अच्छा खासा 7 मंथ में इसको, हम लोग पूरे 7 मंथ की बछड़ी थी, तब से हिट में आते आते 9 मंथ में जाके यही कर दिया था। हर एक किसान ऐसा सोचता है कि हमारे फार्म पे इतनी कम उम्र की बछड़ी नहीं प्रेग्नेंट होती है, और 1.5 साल 2 साल ले जाने के बाद प्रेग्नेंट होती है। तो हम ये चाहते हैं कि हर किसान ऐसा काम करेगा तो अपने फार्म पे अच्छा होगा। और एबॉर्शन होने के बाद हम लोगों ने बछड़ी का एबॉर्शन होने के बाद हम लोग 2 बार यूट्रस की सफैया किए थे। 2 बार यूट्रस की सफैया कर देने के बाद 4 बार हम लोगों ने सेक्स सीमन डाला था। 4 बार सेक्स सीमन डाला था, करीब मान के चलिए 4 बार सेक्स सीमन, हाँ 5 बार सेक्स सीमन डाला था। 5 बार हम लोगों ने, 1 बार अरमाडा डाला था, 2 बार हैमर डाला था, और 1 बार वो स्पाइक डाला था क्या। ऐसे में 5 बार हम लोग टोटल ने एआई किया था। 5 बार में हम लोग अगर 5 बार का एआई का जोड़ ले तो 15-7500 रुपये का एआई हो गया। 15-7500 का एआई हो चुका। उसके बाद हम लोगों ने 2 बार इसकी यूट्रस की सफाइया कर लिए। यूट्रस की सफाइया आज करने जाओ तो 15 से लेके 1800-2000 के बीच में चला जाता है। तो हम मोटा एक अनुमान के तौर में हम लोग रख लेते हैं कि 1500 का ही, तो 2 बार का 3000, 3000 7 3 10,000 ये टोटल खर्च हो गया। अपना खर्च, फीड का खर्च छोड़ दीजिए, 10,000 तो ये खर्च हो गया। फिर अगली बार यही करना है, वो भी खर्च जोड़ना पड़ेगा। तो हम लोग खाली इस पे दवा का खर्च और सीमन का खर्च अगली बार का, जब इस बार हिट पे आई थी, हम लोगों ने जब एबॉर्शन करने के बाद जब इसको इंसेमिनेशन किए तो उतने दिन में हमारा खाली 10,000 का खाली सीमन और दवा का खर्च गिर गया। और जो हम लोग अलग टैब खिलाए, वो मिनरल मिक्सचर दिए, वो सब खर्च छोड़ दीजिए। खाली सीमन और बच्चेदानी की सफैया में हम लोगों का 10,000 खर्च गिर गया। 10,000 का खर्च में अब हम लोग अगर जोड़े तो करीब 10-15 हज़ार का फीड खा गई होगी। उसके बाद दवा, जो हम लोग टैब और मिनरल मिक्सचर खिलाए, उसका अलग खर्च गिरेगा। टोटल मान के चले तो 20,000 रुपये का, एक मोटा मान के चले तो 20,000 रुपये का हमारा नुकसान सही। हम लोग 20,000 प्रॉफिट में सोच रहे थे, 20,000 नुकसान गिर गया। तो ये हम लोगों ने ऐसी समस्या झेला है। अगर जीरो लेवल से काम करोगे किसान भाइयों तो काम करने का कुछ अलग महत्व निकलेगा।
हमने बहुत सारा समस्या झेला है अपनी ज़िंदगी में। अभी तो स्टार्ट किया हम लोगों ने, स्टार्ट में ही ये हम लोगों के साथ ऐसा हो चुका है अभी। लेकिन बछड़ी ये 2 मंथ के ऊपर के प्रेग्नेंट है, वो भी हैमर के सीमन से। हम लोगों ने सीमन दोबारा सेक्स सीमन इसलिए नहीं लगाया, जब हम लोगों ने इंसेमिनेशन किया 5 बार सेक्स सीमन से हम लोगों ने वैसे ही घाटा में सह लिया था कि 5 बार सेक्स सीमन लगाने के बाद बहुत सारा समस्या बन गया था। फिर उसके बाद हम लोगों ने किया कि अब इसको सेक्स सीमन ना लगाया जाए, नॉर्मल सीमन में। सेक्स सीमन में क्या होता है कि उनके जो शुक्राणु है वो कम रहते हैं। जहाँ वो 10 रहते हैं, जैसे उदाहरण के रूप में जहाँ वो 10 ठे रहते हैं, वहाँ वो सेक्स सीमन में 3 या 4 5 रहेंगे, बस इतना ज़्यादा। आधा तो शुक्राणु कट जाते हैं। तो इसके वजह से हम लोगों ने चाहा कि आप अपने फार्म पे नॉर्मल सीमन लगा के इस बछड़ी को बस प्रेग्नेंट करके बच्चा लिया जाए। उसके बाद अगली बार में हम लोग सेक्स सीमन लगाएंगे। तो अगली बार में हम लोग उम्मीद करेंगे कि इसको WWS का सीमन लगाया जाए, क्योंकि ये इस बछड़ी से हमें बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि आने वाले इन फ्यूचर कैसा फार्म को हमारे प्रॉफिट में ले जाने वाली ये बछड़ी बहुत ज़्यादा है। क्योंकि हम इस बछड़ी से जो उम्मीद किया ना, माँ के नीचे 32 लीटर दूध है, तो इस बछड़ी से हमें उम्मीद बहुत ज़्यादा है। तो उम्मीद करते हैं किसान भाइयों, वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे भी नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जो दबाएं, ताकि ऐसी ऐसी जानकारी अपने फार्म के बारे में मिलता रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ किसान भाइयों। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.